पिछली वीडियो में हमने टॉप तीन सोशल मीडिया वेबसाइट्स पर बात की थी आज हम बाकी तीन टॉप सोशल मीडिया वेब एप्लीकेशंस पर बात करेंगे व्हाट्सएप मीटा प्लेटफॉर्म्स सबिका फीसबिक उन कारपोरेशन के जेर मलकियत व्हाट्सएप के माहाना फाल सार्फीन की तादाद कम अज कम दो बिलियन है इसकी बुनियाद फरवरी 2009 में के सबित मुलाजमीन बराइन एक्टन और जैन कोम ने रखी थी ये सर्विस माउंटेन व्यू कैलिफोर्निया के व्हाट्सएप उन कॉरपोरेशन ने बनाई थी जिसे फेसबुक ने फरवरी 2014 में तकरीबन अस उन्नीस तीन बल में हासिल किया था ये 2015 तक दुनिया की सबसे मकबूल मैसेजिंग एप्लीकेशन बन गई और फरवरी 2020 तक दुनिया भर में उसके दो बिलियन से ज्यादा सार्फीन थे व्हाट्सएप के कुछ इस्तेमाल ये हैं व्हाट्सएप अब के फोन का सेलुलर अब वाईफाई कनेक्शन इस्तेमाल करता है का कुरा अर्ज पर तकरीबन किसी भी फर्द को इनफरादी तौर पर अग्रुप्स ग्रुप्स में पैगाम और सौती काल भेजने में आसानी हो ये खास तौर पर खानदानों और छोटे वर्क ग्रुप्स के लिए मुफीद है एप्लीकेशन आपको कॉल करने और पैगाम दस्तावेजा तस्वीर और वीडियोज़ भेजने और वसूल करने की इजाजत देती है ये वाट्स ऐप के कुछ फायदे हैं इस्तेमाल के लिए मुफ्त वाट्स ऐप इस्तेमाल करने के लिए मुफ्त है अब व्हाट्सएप पर लामहदूद पैगाम तस्वीर और वीडियोस का बगैर किसी चार्ज के तबादला कर सकते हैं वीडियो कॉल और मवाद का इश्तराक प्लेटफॉर्म को आवाज और वीडियो कॉल करने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है मजीद ये कि आपकी मदद से मवाद शेयर कर सकते हैं फौरी मीडिया शेयरिंग फ़ोटो पर क्लिक करने के बाद आप उन्हें एक वक्त में मुत्द साफ के साथ फ़ौरी तौर पर शेयर कर सकते ग्रुप और बिज़नेस कम्युनिकेशन अब कारोबार के लिए व्हाट्सएप बिज़नेस दस्तियाब है और आप व्हाट्सएप पर जती ग्रुप्स भी बना सकते हैं ट्रेक लोकेशन व्हाट्सएप ऐप आपको दूसरों के साथ अपनी लोकेशन शेयर करने की इजाज़त देता है ये व्हाट्सएप की कुछ खसूसियात हैं पैगाम की तरसील की तस्दीक व्हाट्सएपारफ़ी को ये जानने की इजाज़त देता है कि उनका पैगाम कामयाबी के साथ कब भेजा मौसू हुआ और पढ़ा गया ग्रुप चिट वाट्सऐप की मकबूल तरीन खसूसियात में से एक है जो उसके सार्फिन को एक साथ मुतद लोगों से बातचीत करने की इजाज़त देती है वॉइस और वीडियो कॉल्स वॉइस कॉल्स के अलावा व्हाट्सएप वीडियो कॉल्स भी पेश करता है बशमूल एक ग्रुप फंक्शन जो एक कॉल पर आठ शुर्का तक की इजाज़त देता है एंड टू एंड इनक्रिप्शन व्हाट्सएप एसएमएस से ज़्यादा सिक्योरिटी और राजदारी पेश करता है व्हाट्सएप की एंड टू एंड इनक्रिप्शन उसकी सबसे काबिल जिक्र खसूसियात में से एक है डेटा बैकअप और बहाली व्हाट्सएपअप आपको अपनी चीटस का बैकअप लेने और उन्हें नए डिवाइस पर बहाल करने की इजाजत देता है टुकटॉक इस वेब एप्लीकेशन में नुमाया तरक्की हुई है और ये सोशल मीडिया की मकबूल तरीन ऐप्स में से एक है टिकटक जिसे चीन में के नाम से जाना जाता है सितंबर 2016 में के ज़रिए शुरू किया गया थे ये इब्तदाई तौर पर एक मुख्तसर शक्ल की वीडियो ऐप थी जो बुनियादी तौर पर होंटों की मुताबकत पजीरी के मवाद पर मरकूज थी जब बाइड डांस ने 2018 में म्यूजिकल हासिल किया तो इसका नाम बदलकर टॉक कर दिया गया तब से मकबूलियत और सार्फीन की तादाद के लिहाज से तेज़ी से बढ़ी है टुकटॉक के इस्तेमाल ये है ये सार्फीन को किसी भी मौजू पर मुख्तसर शक्ल की वीडियोस बनाने और उनका इश्तराक करने की इजाजत देता है ये बुनियादी तौर पर मोबाइल पर मबनी है और सार्फीन फिल्टर्स स्टिकर्स वॉइस ओवर सौती असरात और पस मंजर की मौसी का इस्तेमाल करते हुए अपने मवाद के साथ तख्लीकी हासिल कर सकते हैं टकटोक के कुछ फ़ायदे ये हैं अपने दिल लगी मवाद के लिए जाना जाता है ये सार्फीन को अपनी तखलीकी सलाहियतों को जाहिर करने के लिए एक प्लेटफॉर्म फ्राहम करके ज़िंदगी को बदलने की सलाहियत रखता है कि वीडियोज़ को दोबारा इस्तेमाल करना आसान है अपने सार्फीन के लिए खुशी ला सकता है ये एक अजीम खल्फशार का काम करता है सीखना और इस्तेमाल करना आसान है वीडियो बनाने के लिए हैरत अंगेज फिल्टर्स पेश करता है ये वक्त गुजारने का एक बेहतरीन तरीका है वीडियो बनाने के लिए मुफ्त फराहम करता है टिक टिक की एडिटिंग की खसूसियात बाकी के मुकाबले में एक किट हैं टोकटोक की कुछ खसूसियात ये हैं सार्फीन को अपने होटों की मुताबकत पजीरी रक्स, आखाके बनाने की वीडियोज़ बनाने की इजाज़त देता है वीडियोज़ पंद्रह सेकेंड तक लंबे हो सकते हैं लेकिन वो कल रिकॉर्डिंग के साठ सेकंड तक के मुतद क्लिप्स को भी जोड़ सकते हैं ये प्लेटफॉर्म सार्फिन को फिल्टर्स स्टिकर्स, वॉइस ओवर साउंड इफेक्ट्स और बैकग्राउंड म्यूजिक का इस्तेमाल करते हुए अपने मवाद के साथ तख्लीक करने की इजाज़त देता है का एक मुनफरिद अलगोरथम है जो एक पर्सनलाज्ड फीड दिखाता है जिसे आपके लिए पेज के नाम से जाना जाता है जो हर सार्फ़ के लिए मुख्तलिफ है सार्फिन को दुएट असिच वीडियोस बनाने की इजाजत देता है जहां वो साथ साथ दुखाकर असल वीडियो पर तबसरा करके दीगर वीडियोस इस्तेमाल कर सकते हैं ट्विटर ये रियल टाइम अपडेट्स और बातचीत के लिए एक मकबूल प्लेटफॉर्म है यकीनन यहां ट्विटर का एक मुख्तसर जायजा है ट्विटर को मार्च 2006 में जैक डोरसी नो गलास बुज स्टोन और इवन विलियम्स ने बनाया था इसकी मकबूलियत में तेजी से इजाफा हुआ और 2012 तक 100 मिलियन से ज़्यादा साफीन रोज़ाना 340 मिलियन ट्विट्स तैयार कर रहे थे अक्टूबर 2022 में अरब एल्विन मसक ने ट्विटर को 44 बिलियन अमरीकी डॉलर में हासिल किया जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीओ बन गए लिंडा अकारिनो 5 जून 2023 को मसक की जगह सीईओ बने इसके इस्तेमाल है ट्विटर एक सोशल मीडिया साइट है जो लोगों को अपने ख्याल को एक बड़े सामीन के साथ शेयर करने की इजाजत देती है इसका इस्तेमाल खबरें वसूल करने हाई प्रोफाइल मशहूर शख्सियात की पैरवी करने अहाई स्कूल के पुराने दोस्तों के साथ रबते में रहने के लिए किया जाता है पीआर टीमें और मार्केटर्स ब्रांड बेदारी बढ़ाने के लिए ट्विटर इस्तेमाल कर सकते हैं ट्विटर के चंद फ़वाद ये हैं ट्विटर सीटअप और इस्तेमाल में आसान है असल में 140 सौ हरूफ़ तक महदूद थी इस हद को में 280 सौ हरूफ़ तक बढ़ा दिया गया था ट्विटर हम ख्याल लोगों के साथ नेटवर्क करने और मुमकिन शराकत से मिलने के लिए एक बेहतरीन जगह है ट्विटर कारोबारों को अपने ब्रांड को मुख्तलिफ़ शक्लों में फ़रोग देने की इजाज़त देता है आप मुस्तबिल की तरसील के लिए ट्वीट्स का शेड्यूल बना सकते हैं यहाँ ट्विटर की कुछ खसूसियात हैं ट्विटर ख्याल और ख़यालत के फौरी इश्तराक की इजाज़त देता है। ये सार्फिन के दरमियान बातचीत के लिए एक प्लेटफॉर्म फ़राहम करता ही ट्विटर पर तमाम तामलत एक दूसरे के साथ नहीं होते हैं जो मतन बातचीत की इजाज़त देते आओ ट्वीट्स 280 सौ अस्सी हरूफ तक महदूद हैं जाम मुआसलत को फ़रो देते आओ ट्विटर दुनिया भर में इस्तेमाल किया जाता है वसी रसाई की इजाज़त देता ही ट्विटर पर मवाद तेज़ी से वायरल हो सकता है ट्विटर तक मुख्तलिफ आलात से रसाई हासिल की जा सकती है ट्विटर एक समाजी प्लेटफार्म है जो सार्फीन को एक दूसरे के साथ मशगूल होने की इजाज़त देता ही ハハハハ